बंदर और गिलहरी की दोस्ती बहुत समय पहले की बात है। एक जंगल में एक बंदर और गिलहरी रहते थे। एक दिन बंदर पेड़ पर बैठा था। उसकी पूंछ बहुत लंबी थी, इतनी लंबी थी कि वह जमीन पर लटक रही थी। बंदर मजे से पेड़ पर बैठा था। गिलहरी जमीन पर उछल कूद कर रही थी। तभी उसे लटकती पूंछ दिखाई दी। वह पूंछ पर चढ़ गई झूलने लगी। उसे बड़ा मजा आ रहा था। गिलहरी के झूलने से बंदर को गुदगुदी होने लगी। उसने नीचे की ओर देखा। उसे पूंछ पर गिलहरी दिखाई दी। वह हंसकर बोला, गिलहरी तुम मेरी पूंछ पर क्यों झूल रही हो? मुझे गुदगुदी हो रही है। गिलहरी ने यह सुनकर ऊपर की ओर देखा। उसे बंदर दिखाई दिया। वह बोली, बंदर राजा यह आप हो? मैं तो पूंछ को झूला समझी। मैं तो झूला झूल रही थी। मुझे बहुत ही मजा आ रहा था। यह सुनकर बंदर हंसने लगा। गिलहरी भी पूंछ को छोड़कर पेड़ की डाली पर चढ़ गई, बंदर के साथ बैठ गई और दोनों में गहरी दोस्ती हो गई। कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें आपस में प्रेम से रहना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और